हेलो किड्स, स्वागत है आपका। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों का नाम। पहले कलर्स नेम जानते हैं। ये है लाइट ग्रीन कलर, ये है येलो कलर, पिंक कलर, रेड कलर, ऑरेंज कलर, P-I-G-E-O-N, पिगन, पिगन मीन्स कबूतर। पेंगुइन, P-E-N-G-U-I-N, पेंगुइन मीन्स पेंगुइन। कक्कू, C-U-C-K-O-O, कक्कू मीन्स कोयल। आउल, O-W-L, आउल मीन्स उल्लू। कॉक, C-O-C-K, कॉक मीन्स मुर्गा। पेंगुइन, पिजन, P-I-G-E-O-N, पिजन मीन्स कबूतर। पेंगुइन, P-E-N-G-U-I-N, पेंगुइन मीन्स पेंगुइन। कक्कू, C-U-C-K-O-O, कक्कू मीन्स कोयल। आउल, O-W-L, आउल मीन्स उल्लू। कॉक, C-O-C-K, कॉक मीन्स मुर्गा।